तो हाँ दोस्तों, ये पावर ट्रक 439 प्लस और इसका गियर जॉब फुल गियर जॉब करना है। इसका गियर में साउंड आया है, आवाज़ आ गया है। जब हम गियर को फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और रिवर्स में चलाते हैं, ड्राइव करते हैं तो उसमें साउंड आता है और फोर्थ गियर में साउंड नहीं आता है। फोर्थ छोड़ के बाकी के सारे गियर में इसका साउंड आ रहा है। तो उसका रीज़न और वजह क्या है वो अभी हम आपको दिखाएंगे। और दूसरा प्रॉब्लम इसमें आया है कि इसका गियर अटकता है, यानी कि इसका गियर शिफ्ट करने के बाद वो गियर न्यूट्रल नहीं हो पाता है, न्यूट्रल पोजीशन में नहीं आता है। और जितना थर्ड गियर देते हैं या सेकंड गियर देते हैं तो गियर में अटक जाता है और अटका हुआ रहता है। तो ये दोनों प्रॉब्लम को सोल्व करना है और ये दोनों प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए इसका फुल गियर जॉब क्लीन एकदम साफ़ सफाई से काम करना है। तो अभी हम दिखाएंगे कि इसका गियर में साउंड आने का क्या वजह है। तो जैसा कि देख सकते हैं, ये गियर टॉप कवर को हमने खोल लिया है पूरी तरह से और इसका ये मेन शाफ्ट में प्लेइंग भी है। ये हल्का सा प्लेइंग है और उसके बाद ये 50 दाता 50 टीथ का हेलिकल गियर है काउंटर शाफ्ट का और इसका एक टीथ ये टूटा हुआ है। ये वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, इस तरह से देख सकते हैं। तो ये इसका काउंटर शाफ्ट का 50 टीथ हेलिकल गियर टूटा हुआ है, इसका एक टीथ, और इसी को चेंज करना है। और इसी के कारण की वजह से इसमें साउंड आ रहा था, कहीं न कहीं दबा के इसमें झटका आया है, जिसके कारण से ही इसका एक टीथ टूटा हुआ है। तो इसे हमें चेंज करना होगा और इसे चेंज करने के लिए फुल गियर जॉब को हमें करना है, क्योंकि जब तक हम इसका फुल गियर डिसेंबलिंग नहीं करेंगे, खोलेंगे नहीं, तब तक ये काउंटर शाफ्ट का 50 आता है हेलिकल गियर चेंज नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए हमें यहाँ से 3 पार्ट करना होगा इसके गियर को डिसेंबलिंग करने के लिए। पूरा ये क्लच पार्ट से यहाँ से अलग करना होगा और फिर ये रियल साइड में इस जगह से डिफरेंशियल के पास से भी गियर को अलग करना होगा। तो जल्दी से हम इसे डिसेंबलिंग करेंगे फुल गियर जॉब को। और इसके गियर में दूसरा प्रॉब्लम ये था, इसका मेन गियर रड शिफ्टर का ये साइज कटा हुआ है, फेस कटा हुआ है और इसी के कारण से इसका गियर अटकता भी था। तो इसे भी हम चेंज करेंगे, इसे पूरी तरह से चेंज करना होगा। ये देख सकते हैं कि इस तरह से कटा हुआ है, पूरा चौकोर बना हुआ है कटकर और ये गोल आकार में होता है। तो इसे भी चेंज ही करना है, इसी के वजह से एक हिस्सा हुआ है, इसी के वजह से इसका गियर अटक रहा था। तो जल्दी से हम इसके गियर के सारे पार्ट्स को डिसेंबलिंग करते हैं और उसके बाद इसमें कौन कौन से पार्ट्स टूटे हैं या डैमेज है उसे हम दिखाएंगे। तो वीडियो में आज तक बने रहें और चैनल पर नए हैं तो एक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें ताकि हर किसान भाइयों को भी इसकी नॉलेज और जानकारी मिले। तो हाँ दोस्तों, ये 439 प्लस का जो गियर में साउंड आ रहा था, आवाज़ आ रहा था, उसका गियर को हमने पूरा डिसेंबलिंग किया। और उसका गियर में साउंड आने का मुख्य रीज़न यही था कि ये इसका 50 टीथ हेलिकल गियर जो काउंटर शाफ्ट का हेलिकल गियर है, ये 50 दाते का आता है। इसका दो टीथ टूटा हुआ है और एक ये तीसरा टीथ, 1 2 3 4 यानी कि ये 4 टीथ इसका टूटा था। और ये टूटने का मुख्य रीज़न ये था कि जब ट्रैक्टर कहीं न कहीं जब हम खेतों में जुताई करते हैं या नदी नाले में हम जब ट्रैक्टर को निकालते हैं, नदी नाले को पार करते हैं, तो उस समय कहीं न कहीं ट्रैक्टर लोड लेता है, लोड लेके फंस जाता है। यानी कि ट्रैक्टर जब फंस जाता है तो हम उसमें ज़बरदस्ती कर देते हैं, निकलने वाला ट्रैक्टर नहीं है फिर भी हम उसमें जोर लगाते हैं और गियर डाल के और ट्रैक्टर को निकालने का प्रयास करते हैं। ज़्यादा ट्रैक्टर बुरी जगह में फंसा हुआ रहता है तो उसमें बहुत ज़्यादा झटके आता है और झटके आने के कारण से ये टीथ टूटा है। ऐसे ये टीथ इसका टूटता नहीं है। ऐसे इसका टीथ इतना मजबूत होता है कि ये इतना जल्दी टूटने वाला नहीं है। लेकिन इसका टूटने का मुख्य रीज़न ये है कि जब हम कहीं न कहीं ट्रैक्टर को फंसा रहता है और उसमें ज़बरदस्ती करते हैं, ट्रैक्टर को निकालने के लिए प्रयास करते हैं, तो उस समय इस पर कहीं न कहीं दबा के जोर से झटका आता है और झटका आने के कारण से इसका टीथ टूटा है। तो इसे भी हमें चेंज करना है और इसी के कारण से हमें फुल गियर को खोलना पड़ा। और ज़्यादा अगर दबदबा गीले खेतों में अटकता है ट्रैक्टर तो हम निकालने का प्रयास करते हैं तो उसमें कहीं न कहीं गियर में झटका आता है। और इस तरह से अगर झटका आता है तो झटका आने से गियर के किसी गियर का भी टीथ टूट सकता है, गियर का कोई भी शाफ्ट, मेन शाफ्ट टूट सकता है, बैरिंग तो टूटेगा ही, उसके साथ साथ गियर टीथ भी टूट सकता है, गियर शाफ्ट भी टूट सकता है। तो इस तरह से हमें ट्रैक्टर को चलाते समय सावधानी बरतना है कि जब भी ट्रैक्टर अगर फंसता है तो हमें अगर निकलने लायक नहीं है तो हमें दूसरे ट्रैक्टर लाकर और उसे टोचन करके ही निकालना ज़रूरी है ताकि हमारे गियर के जो भी पार्ट्स है वो डैमेज ना हो। तो हम इसे हमने नया मंगवाया है और ये नया आप इस तरह से देख सकते हैं। इसका प्राइस है 1240 रुपया और ये 50 टीथ काउंटर शाफ्ट हेलिकल गियर
तो अभी इसे हम खोलेंगे और डिसमेंटलिंग करके दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं, ये नया वाला 50 टीथ काउंटर शाफ्ट हेलिकल गियर है और इसका प्राइस है 1240 रुपया। ये स्कॉट ट्रैक्टर स्कॉट कंपनी का ओरिजिनल पार्ट्स है। और दूसरा पार्ट्स हमें चेंज करना है इसका काउंटर शाफ्ट लॉक नट, जो काउंटर शाफ्ट के नट को लॉक करते हैं इससे। और तीसरा एक पार्ट से भी चेंज करना है जो मेन गियर शिफ्टिंग लीवर। तो इसमें भी दूसरा प्रॉब्लम ये था कि ये गियर इसको अटकता था, जब गियर शिफ्ट कर देते थे उसके बाद किसी गियर में भी ये अटक जाता था, जैसा कि ये देख सकते हैं पूरी तरह से कटा हुआ है। तो ये मेन गियर शिफ्टिंग लीवर को भी चेंज करना है, तो ये भी मंगवाया है। और ये लीवर असेंबली मेन गियर शिफ्टिंग, तो इसका प्राइस है 434 रुपया। तो देख सकते हैं, तो इसे भी नया डालना है। तो इसी कारण की वजह से इसका फुल गियर जॉब करना है और बाकी के इसका सारा गियर ठीक है। तो सारे गियर को हमने अच्छे से बासिंग किया, देख सकते हैं ये सब, ये काउंटर शाफ्ट गियर और मेन शाफ्ट, क्लच शाफ्ट, इनपुट शाफ्ट, और ये सारे गियर को हमने अच्छे से बासिंग कर लिया है। और इसके गियर हाउसिंग को भी अच्छे से सफाई कर लिया है, क्योंकि सफाई ही इसका बहुत बड़ा योगदान होता है। अगर इसमें थोड़ा सा भी डस्ट होगा तो गियर के अंदर में बैरिंग और टीथ को घिसावट होगा, इसके कारण से इसे अच्छे से सफाई करना होता है। तो हमने इसके गियर हाउसिंग को अच्छे से सफाई कर लिया है और इसके बाकी के सारे गियर पार्ट्स को भी एक एक करके अच्छे से बासिंग किया। तो इस तरह से हमें ट्रैक्टर को चलाते समय सावधानी रखना है कि जब भी ट्रैक्टर अगर बुरी स्थिति में कहीं अटकता है, तो अगर ज़्यादा अटकता है तो उसमें हमें ट्रैक्टर को लाकर और दूसरे ट्रैक्टर से टोचन करके ही ट्रैक्टर को निकालना अच्छा होता है। और इस वीडियो में हमने रीज़न दिखाया कि इसका गियर खोलने का मुख्य रीज़न क्या था। और इसका गियर सेटिंग का वीडियो देखना है तो इस चैनल पर पहले से ही इसका फुल गियर सेटिंग का वीडियो अपलोड किया गया है, अवेलेबल है, पहले से ही लोड किया गया है। तो आप जाकर एक बार ज़रूर देख लें। चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो एक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, ताकि हर किसान भाइयों को भी इसकी नॉलेज और जानकारी मिले। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में अगला नेक्स्ट टॉपिक के साथ।